तो पहले सर्वप्रथम शंखनाद करने से पहले इसका मेरा प्रिय साथी है, इसका नाम सुघोष है। सुघोष, इसको सुघोष बोलते हैं। शंख तो बोलते हैं, लेकिन ये लक्ष्मी माँ है, उनका ये भाई है। बोतल का पानी पीजिए। इसका नाम सुघोष है। यहाँ बहुत लोग नौजवान लोग शंख बजा लेंगे। कोई है यहाँ? कौन है? अच्छा, अगला दिन बजाइए।